अगर बार बार सांस फूलता है, दमा या अस्थमा की परेशानी बनती है या फिर बार बार खांसी उठती है, छाती में बलगम जम गया है, तो ऐसी परेशानी का चमत्कारी इलाज है ये औषध। महर्षि चरक ने इसे खांसी और दमा का काल बताया है। आप इसकी पहचान कर लो। ये अडूसा है, इसे वासा भी बोलते हैं। अगर घर में किसी को ऐसी परेशानी हो रही है तो आप इसका प्रयोग जरूर करें। और हाँ, अगर आप इस वीडियो को लाइक करके हमें फॉलो कर लेते हैं तो 50 लकी विनर्स को मिलेगा हमारी तरफ से गिफ्ट प्राइज। और अगर आपने लाइक करके हमें फॉलो कर दिया है तो कमेंट में यस जरूर लिख दें। आप अडूसा के 4 पत्ते लेकर इनको एक गिलास पानी में उबालकर काढ़ा बनाकर सुबह खाली पेट पी सकते हैं। आप चाहे तो इसके पंचांग का भी प्रयोग कर सकते हैं।